सुबह के वक़्त सूरज की नरम किरणें जंगल के सब्ज़ दरख्तों पर पड़ रही थीं। हवा हल्की हल्की चल रही थी और दरख्तों की टहनियाँ झूल कर जैसे गुनगुना रही थी। एक बड़े बरगद के दरख्त पर दो चिड़ियाँ रहती थी, चुन-चुन और मुन-मुन। दोनों इतनी खूबसूरत थीं कि देखने वाला मुस्कुरा देता, लेकिन ज़ुबान ऐसी तेज़ कि बंदर भी उनके पास बैठने से डरता था। ये टहनी मेरी है, चुन-चुन ने ज़ोर से चीख कर कहा। कैसी तेरी? पहले मैं बैठी थी, मुन-मुन ने चोंच फुला कर जवाब दिया। झूठ मत बोल, मैंने पहले देखी थी, तू बाद में आई। झूठ? मैं? मुन-मुन ने परों को फड़फड़ाया। तुमसे ज़्यादा ईमानदार चिड़िया पूरे जंगल में कोई नहीं, बस तुम ही रह गई हो। हर सुबह वो दोनों यही करती रहती, कभी बीजों पर झगड़ा, कभी गाने पर, कभी साया किसका है, यहाँ तक कि दरख्त की एक छोटी सी गिलहरी भी कहती, अरे भाई, तुम दोनों अगर एक दिन खामोश रह जाओ तो शायद सूरज भी हैरान हो जाए। उसी दरख्त के निचले हिस्से में बुलबुल बीबी रहती थी। आवाज़ में मिठास, तबीयत में सुकून और दिल में मोहब्बत। वो सारा दिन गुनगुनाती रहती और सब जानवर उनके गाने से लुत्फ़ अंदोज़ होते। एक दिन उन्होंने ऊपर देखा तो फिर वही तमाशा। चुन-चुन और मुन-मुन चूंजों से लड़ रही थीं, परों से उड़ती मिट्टी हवा में नाच रही थी। बुलबुल बीबी ने ऊपर देखकर कहा, अरे बेटियों, सुबह सुबह क्यों आसमान सर पर उठा रखा है? चुन-चुन ने फौरन कहा, पूछे ना बुलबुल आंटी, ये मुन-मुन बहुत खुदगर्ज है, पूरा दाना अकेली खा गई। मुन-मुन ने गुस्से में पर फड़फड़ाए। झूठ, मैंने आधा छोड़ दिया था, इसने खुद उठा लिया। बुलबुल बीबी ने गहरी सांस ली। बेटियों, बीज रह जाते हैं, मगर दोस्ती अगर टूट जाए तो वो दोबारा नहीं बनती। आओ, तुम दोनों आधा आधा खाओ और एक खूबसूरत गाना साथ गाओ। लेकिन चुन-चुन ने मुंह बनाया। हम इसके साथ गाना नहीं गाएंगी। मुन-मुन ने गर्दन हिलाई। मैं भी नहीं, इसकी आवाज़ तो जैसे चरखे में फंसी बिल्ली लगती है। बुलबुल बीबी हंस पड़ी। तो फिर तुम दोनों अकेली अकेली गाओ, लेकिन याद रखो, अकेली चिड़िया का गाना आधा सुनने में अच्छा लगता है, आधा खाली लगता है। चुन-चुन और मुन-मुन ने एक दूसरे को घूरा, फिर मुंह फेर कर खामोश बैठ गई। अगले दिन आसमान पर बादल छा गए, हवा तेज चलने लगी, जंगल के सारे जानवर अपने अपने ठिकानों को लौट गए। दरख्त हिलने लगे, पत्ते सरसराहने लगे। चुन-चुन ने घबरा कर कहा, मुन-मुन, देखो हवा कितनी तेज हो गई है। हाँ, लेकिन मैं तुम्हारे साथ नहीं बैठूंगी। मुन-मुन ने जिद से कहा। एक जोर की गरज चमक हुई और दरख्त की टहनी टूटकर नीचे गिरने लगी। चुन-चुन चौंक कर चीखी, मेरी टहनी! वो जल्दी से उड़ने लगी, मगर हवा के जोर ने उसे दूर फेंक दिया। मुन-मुन भी उड़ने लगी, लेकिन एक छोटी शाख से उसका पाँव फंस गया। अब दोनों मुसीबत में थी। चुन-चुन बारिश में भीगती हुई चीख रही थी, बचाओ, कोई है? और मुन-मुन जोर जोर से फड़फड़ा रही थी, मेरा पाँव निकल नहीं रहा। नीचे से बुलबुल बीबी ने मंजर देखा। उन्होंने जल्दी से अपने परों को संभाला और दरख्त के करीब उड़कर पहुंच गई। अरे बेटियों, घबराओ नहीं, मैं आ रही हूँ। बुलबुल ने पहले मुन-मुन की शाख खींची और बड़ी मेहनत से उसका पाँव निकाला। फिर चुन-चुन को देखा जो बारिश में लर्ज़ रही थी। वो उड़कर गई, उसे अपने परों से डांपा और एक महफूज दरख्त के सुराख में ले आई। जब आंधी थमी तो आसमान पर कोसे खज़ा बन गई। बुलबुल बीबी ने अपने नरम परों से दोनों चिड़ियों के बाल सुखाए। चुन-चुन ने शर्मिंदा होकर कहा, बुलबुल आंटी, हमने आपकी बात नहीं मानी, हमें माफ़ कर दे। मुन-मुन ने आहिस्ता से कहा, आपने हमारी जान बचाई, शुक्रिया। बुलबुल मुस्कुराई, मैंने वही किया जो दोस्त करते हैं। लेकिन अब बताओ, अगर मैं तुम्हारी तरह रोज़ झगड़ती रहती तो क्या आज तुम दोनों जिंदा होती? चुन-चुन ने नज़रें झुकाई। नहीं आंटी,
हम शायद उड़ ही ना पाती। मुनमुन ने सर हिलाया। हम समझ गई, लड़ाई कुछ नहीं देती, मगर मोहब्बत सब कुछ बचा लेती है। अगले दिन जब सूरज निकला तो दरख्त पर एक अजीब मंजर था। चुनचुन और मुनमुन एक ही टहनी पर बैठी थीं, एक ही दाने को आधा आधा खा रही थी। चुनचुन ने कहा, अब हम कभी नहीं झगड़ेंगे। मुनमुन ने हंसकर जवाब दिया, हाँ, क्योंकि अब दाना भी मीठा लगता है और गाना भी। और वाकई उस दिन पहली बार दोनों ने एक साथ गाया। बुलबुल बीबी ने नीचे से सुनकर खुश होकर कहा, वाह, अब ये जंगल का सबसे मीठा दो गाना बन गया है। दरख्त के सारे परिंदे आ गए, कबूतरों ने तालियां बजाई, कौवे सीटी बजाने लगे और बंदर ऊपर चढ़कर कहने लगे, अरे वाह, झगड़ालू चिड़ियों ने दोस्ती कर ली। शाम को जब सूरज डूबने लगा तो बुलबुल बीबी ने आखिरी गीत गाया, झगड़ों से बढ़कर प्यार करो, मिलजुल कर दुनिया संवारो, दिल जीतेगा नरमी से, ना गुस्से से ना शोर से। चुनचुन और मुनमुन ने आहिस्ता से सर हिलाया। अब वो रोज सुबह एक साथ गाती, एक साथ बीज चुनती और जो भी उनके पास आता उसे यही कहती, झगड़ा नुकसान लाता है, मोहब्बत बचा लेती है। और इस तरह बरगद का दरख्त एक नया नाम पा गया, इत्तेफाक की शाख।